तो सब तो पहला तुहाडा स्वागत है पंजाबी टैक गुरु विच। अज दी वीडियो काफ़ी इंटरस्टिंग होने वाली है। एक नवी टैक्नोलॉजी निकल के आई है जिहदे ते फ्यूचर स्मार्टफोन्स बने होणगे। तुसीं इस तरह के स्मार्टफोन देखे होने हैं, इस तरह के भी देखे होने हैं। तुसीं कीपैड वाले पंच होल जिहड़े अजकल चलते हैं, यू शेप, वी शेप तो अंडर डिस्पले फिंगरप्रिंट स्कैनर वाले फोन देखे होने। बट हुण एक इदां दी टैक्नोलॉजी निकल के आ रही है जिहदे विच की है ओल डिस्पले, सारे पासे डिस्पले होगी। Xiaomi वालों ये डिस्पले बनाई गई है, उहदे बारे अज डिटेल विच गल करांगे। तो मैं चैलेंज रखा होया अपने आप नाल कि मैं सिंगल टेक वीडियो करनी है तो देखते हैं कि मैं कंप्लीट कर पांदा या नहीं इस वीडियो नूं। Xiaomi जिहड़ी ये टैक्नोलॉजी लैके आए इहनूं कहंदा कि क्वाड कर्वड डिस्पले, सारे पासे जिहड़े एजिस ते भी ग्लास नूं बेंड कीता। इस प्रोसैस नूं करन लई उन्हां नूं जिहड़ा काफ़ी मेहनत करनी पई है। 800 डिग्री सैल्सीअस ते डिस्पले नूं तैयार किया गया, मतलब कि ग्लास नूं जिहड़ा मोल्ड करके बेंड किया गया है। तो इहदे विच एमोलेड डिस्पले यूज़ कीती होंगी क्योंकि एमोलेड की प्रॉपर्टी हैगी आ, वो फ्लैक्सीबल है, वो बेंड हो सकती है, उहदे नाल ये चीज़ अचीवेबल हो सकती है। बट तुसीं देखो कि 800 डिग्री सैल्सीअस कितना ज़्यादा हो जाता है। उहदी हैल्प नाल इह चीज़ नूं कर पाना थोड़ा जिहा कॉम्प्लीकेटेड प्रोसैस है, बट Xiaomi ने करके दिखाया है। तो ये कॉन्सैप्ट है वैसे, मतलब कि मार्केट में स्मार्टफोन अजे नहीं आऊगी। एक स्मार्टफोन इन्होंने पहला दिखाया सीगा, वो राउंड उसका प्राइस जिहड़ा सीगा 2 लाख रुपया। उहदे विच पिछे वाली साइड कैमरा सीगा, फ्रंट ते भी डिस्पले, साइड ते भी डिस्पले। होर कंपनी भी दिखा चुकी इन्हों वाटरफॉल डिस्पले कहते हैं, बट Xiaomi ने नवी चीज़ की है, सैरामिक नाल बनी हुई है। सैरामिक जिहड़ा काफ़ी स्ट्रोंग मटीरियल होंदा है। तो देखो अगे जिहड़े फ्यूचर में शायद होर कंपनीज भी इन्हूं अडोप्ट करन। तो इसदी खासियत सब तो बड़ी हैगी कि ना तो ये कोई चार्जिंग पोर्ट है, ना तो ये कोई बटन देखने मिलणगे, कोई भी की नहीं हैगी, कोई भी फ्रंट ते कैमरा नहीं है, क्योंकि सारा कुछ अंडर डिस्पले। तो जिहड़े कीज़ वगैरह होंगे वो भी तुसी फील टच ते ही करोगे, टच ते ही क्लिक करके वॉल्यूम वगैरह या पावर ऑफ कुछ भी करना है अंडर डिस्पले वो अंदर होगा, कैमरा भी अंदर होगा। तो स्पीकर वगैरह भी डिस्पले वाइब्रेट करके, इस तरह की टैक्नोलॉजी पहला वीवो के फोन में आ चुकी हैं। स्पीकर नहीं सीगा बट डिस्पले वाइब्रेट करके साउंड प्रोड्यूस करती सीगा। इस तरह की चीज़ां जिहड़ा Xiaomi करके सानू दिखाऊगा। तो बैक साइड ते सिर्फ एक कैमरा देखने को मिलूगा। उहदे विच चीज़ दा Xiaomi ने एक कॉन्सैप्ट पहला भी दिखाया सीगा कि अल्ट्रा वाइड, टैलीफोटो, वाइड एंगल सारे लैंस एक कैमरा ही कर पाऊगा। तो देखो कि ये टैक्नोलॉजी किस तरह आती है। तो शायद मैं ये चैलेंज कंप्लीट कर पाया, मैं कोई टेक नहीं लिया, ये सिंगल शॉट वीडियो बन रही है। छोटी जी इन्फॉर्मेशन सी, क्योंकि इस तरह की टैक्नोलॉजी फ्यूचर में आऊगी तो साडा फ्यूचर जो चेंज हो पाऊगा। क्योंकि हुण तुसीं देखदे हो कि जो डिज़ाइन है वो बिल्कुल सिंपल जिहा आ रहा है, कोई ज़्यादा फर्क नहीं देखने को मिलता। सारे स्मार्टफोन पंच होल थोड़ा बहुत चेंज कर देंगे, कोई इधर नूं कोई उधर नूं। वैसे सैमसंग का फोन आ रहा अगले साल S22 जिहड़ा है 2022 विच, उहदे विच अंडर डिस्पले कैमरा सानूं फाइनली देखने को मिल जूगा। ये सैमसंग काफ़ी टाइम तो इस चीज़ पर काम कर रहा। तो यही छोटी जी इन्फॉर्मेशन देनी सीगी। जे मेरा चैलेंज पसंद आया तो तुसी लाइक, सबसक्राइब, शेयर करके जाओ। मैं मिलूँगा सानू अगली वीडियो विच। इंस्टाग्राम नाल ट्विटर पर भी फॉलो कर लो, उत्थे भी मैं रेगुलर तो नहीं है बट कोशिश करूँगा मैं। बाय।